किधर? तुम अब क्या और धमकियां? तुम्हारी धमकियां अमेरिका में नहीं चलेगी। मुझे रोकने की कोशिश मत करना। तो कौन रोक रहा है? जाओ और पहले कुछ खा के तो जाओ, एक छोटी सी गोली। देखिए प्लीज, मैं बस यहाँ से दूर जाना चाहता हूँ। मैं कुछ नहीं बोलूंगा। आप ऐसा नहीं कर सकते। ताला, भाई से पंगा ले। Good morning, Faisal. The usual. Good morning. हाँ, pop number 5 पे full tank और एक espresso. Okay. कार में कुछ problem है? कॉफी कैंसिल कर दो और 20 डॉलर के लिए कैश दो। नौकरी का प्रॉब्लम है क्या? मेरी नौकरी पक्की है, बस कार्ड में कुछ गड़बड़ है। होला फैसल। होला फैसल। होला अमिगोस। अल्बर्टो, ¿Tiempo largo de verte? ¿Ocupado? Sí, conseguí un trabajo céntrico. Construcción. Pero Santiago todavía está mirando. Si usted necesita trabajo de la reparación, puedo componer la cerradura de ese apartamento viejo suyo. La cerradura está muy bien, pero necesito nuevas llaves. Quizás el próximo mes, Santiago. Está bien, el próximo mes. Bien. Adiós, amigos. Okay. Adiós, amigos. Adiós. Morning, Tom. Faisal, come sit down. I've been reviewing your records. Quite impressive. Even made salesman of the quarter twice last year. This year, a bit of a struggle, eh? I'm still your number one salesman. The economy, as you know, is... Of course. Well, as you know, we had a senior management meeting yesterday. And have decided that it is time to let you take the next step in your career. Wow. Thanks, Tom. Promotion definitely means a lot to me. Promotion? In a way. Faisal, you're very talented. Don't let us stop you. Leave. Go. Be the change you want to be. You're firing me? Firing? Faisal, we don't fire people. We set them free. But that's ridiculous. I'm your top salesman, for God's sake. Now, don't get emotional on me. You haven't paid me my full salary for the past 3 months. And I have all these debts.
You're firing me. Why? It's not just you. We are giving this new opportunity to all of our salesmen. Your H-1B work visa will be in effect for 4 more weeks before we notify immigration authorities. Hey, Sunil. Mail mila kya? मेरे पास मेलबॉक्स की चाबी नहीं है. क्या भेजा तुमने? अरे वो नहीं यार, ईमेल काम के बारे में. सॉरी डैड, मेरी कंपनी में भी हालत खराब चल रही है. स्टेसी, डिड यू गेट अ चांस टू गो थ्रू माय रिज्यूमे? फाइजल, आई डू सी दैट यू नीड वीजा स्पॉन्सरशिप. एट दिस मोमेंट आवर क्लाइंट्स डोंट डू वीजा ट्रांसफर्स. व्हाट्स एन H-1B वीजा? इज इट अ ग्रीन कार्ड? Hey, Jennifer. Hey. I just wanted to see how you're doing these days. Any luck with your job search? Not really. I've decided to go back to India. Oh, come on, Faisal. No need to make such drastic decisions. I am sure good things will happen pretty soon. I'm going to a cool Daisy party tonight. Come with me. Meet people. Hang out. Have fun. You never know how things work out. Okay. अरे क्या आइटम है? आइटम नहीं, बिजली है, बिजली. वो भी 440 वॉट की. ये देख, ये कर आई है, वो भी घर है. Darth, this is Faisal, the guy I told you about. I used to work with him at EZIT. Faisal, this is Tara, a very good friend of mine from school. Nice to meet you, Tara. Nice to meet you, too. yeah, beer? No, I don't drink beer. So, Tara, you were saying that your company is also growing fast and needs people. I think Faisal would make a great fit. Do you think you get him an interview? Yeah, no, sorry, no, I don't think that's going to happen. Excuse me, I have some friends I need to meet. Okay. That was strange. She's usually quite friendly. Don't worry about it, Faisal. We'll figure something out. Have a good time, okay? One more, please. Abbe, Faisal! Faisal, na? Yes. मुझे मालूम था क्या किस्मत है हमारा. इतने सालों बाद वो भी अटलांटा में. अब ऐसा नहीं बोल, नहीं पहचाना. देख लो, याद आ जाएगा. वाव धमाल, इतने सालों बाद कॉलेज के टाइम से तुम्हें नहीं देखा और अब अटलांटा में. ओ सोच, तो बोल क्या करता है आजकल? करता था यार, करता था. अटलांटा का नंबर 1 आईटी सेल्समैन, पर लेकिन फायर कर दिया साल में. आईटी सेल्स करता है अभी कार चाहिए? यस. अबे एक परफेक्ट टाइमिंग है यार. मेरा एक नया आईटी कंपनी है जहाँ सेल्समैन की जरूरत. इंटरेस्टेड है क्या? यस.
ये मेरा नंबर कल मुझे फोन करना, पिक कर दूंगा तुमको। कमाल मेरे भाई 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 ब्रदर दोस्त, थैंक यू। चलो लेट्स पार्टी, दो शॉट्स प्लीज। Did you find someone to do Giovanni? Hey, it's hard to find good help these days, but I got someone for you. Don't screw it up. Okay. Name it. This is what the world's come to. Yeah, tú te quedas tú cacho. Yeah, estoy en México. Just send me that email, man. Here, how are you doing? I'll tell you how I'm doing. I'm putting hillbillies on a cruise ship to Cancun. So? That's not it. My wife wants me to go on a diet, and I got a shipment here that will make more money if I sell it to freaking bakery. Times are tough, senor. We'll talk. 7 p.m. the usual place. Yeah. Okay. $200,000 cash. Igor. Oh, hey, Gambino. What, you just read a freaking marathon? Or are you with a woman? No. Just working out, man. Got stress, pressure. Pressure everywhere. Yeah, I know. Listen, let's meet tonight, 7 p.m., the usual place. Alvarez will be there. Gentlemen, we are officially in some deep shit here. We've got fuel costs that are up. We've got those damn Polish, those damn Chinese, they're stealing our business. And the feds! And the feds are closing in on some of our best guys. And guess what? We don't have a damn bailout from Congress. Homeland Security just deported Nikolai and Alexei. Oh, and I'm on orange alert already. Bastard. They got two of my men deported. Just lay low. Okay, for now. You stay away from Adamski and his men. What do we do? I don't know. You write a blog. You knit a sweater. You just lay low. Okay? Focus on your other businesses. I'm gonna call New York. Talk to those guys. Maybe they know what to do. Vincent. Salud. Master Roy. What is freaking blog? ये रहा मेरा पासपोर्ट, वीजा पेपर्स, डॉक्यूमेंट्स वगैरह वगैरह। व्यग्रह क्या बात करता है यार, गाड़ी तो एकदम टिप टॉप शेप में है यार।
तू तो आज भी वही कमीना है। तुझे देखकर कॉलेज के दिन याद आ गए। चल काम की बात करते हैं। कंपनी का नाम है BAIT। BAIT? IT कंपनी है जो बिजनेस कंसल्टिंग करती है, और बॉस तो हमारा देसी है। इंडिया, दुबई, बैंकॉक में ऑपरेशंस है। अभी अभी US में स्टार्ट किया है, और अटलांटा ही हमारा घर का बेस है। क्या बोलता है, होम बेस। हमारा पोजीशन होगा सेल्स मैनेजर। सैलरी तो कम है लेकिन बिजनेस लाएगा, क्लाइंट को खुश रखेगा ना, बहुत कमीशन मिलेगा। समझा? थैंक यू। मैं तेरा शुक्रिया कैसे करूं? अब ज्यादा एक्साइटेड मत हो जा। कंपनी का पॉलिसी को अंडरस्टैंड कर लो। 2 साल तक काम करना है, तू ये नौकरी छोड़कर कहीं नहीं जा सकता। अब साइन कर दो तो कल से नौकरी पे आ सकते हो। वेलकम टू BAIT यार। थैंक यू यार। Mr. Faisal Khan, sales manager? Yes. Today is my first day. How did you know? We've been expecting you. Mr. Cal's waiting for you. Down the hall, third office on the right. Thanks. Hello, Mr. Cal. I'm Faisal Khan, the new sales manager. Yes. Faisal. For the salesman job, Tamal said... Indian, no? Hindi? Indian, yes. Hindi, also yes. Good. So, Faisal's up. Welcome to BAIT. Damal aapki bahut tarif kar raha tha. Keh raha tha ki aap kamal ke salesman hai. Wo to bas... Arre, nahi. Hame aapke jaise aadmi ki zarurat thi. Aapko main dekhte hi pehchan gaya tha ki aap kamal ke aadmi. Ji. Haan, main bhool gaya. This is Benjamin. Technical Support Assistant. Welcome. Call me Ben. और ये है तारा, our sales associate. तारा, ये है फैजल, हमारे नए sales manager. Hi. Can you please show Mr. Faisal the BAIT? This is your room. पता नहीं क्यों, लेकिन ऑब्वियसली तुम नहीं चाहती थी कि मुझे यहाँ जॉब मिले, लेकिन मुझे जॉब मिल गया। Congratulations. Welcome to BAIT. Hello, Mr. Faisal. Welcome. मुझे कॉल करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हमें पूरा भरोसा है कि दमाल ने सही आदमी चुना है, और हम उम्मीद रखते हैं कि तुम हमारे लिए बहुत सेल्स लाओगे। यस डेफिनेटली सर। अभी जाके सेल्स करो, नहीं तो फायर कर दूंगा। सर Just joking. Good luck. Hey, Faisal, you all set up in your cubicle? Yeah. Actually, I need some help. Customer research? हाँ, वो कुछ रिसर्च कर रहा था। अच्छा, मैं भी रिसर्च के लिए फेसबुक यूज करती हूँ। See this folder? यहाँ पे सारी कस्टमर इंफॉर्मेशन है, उनके नाम, फोन नंबर्स, ईमेल आईडीज, फेसबुक अकाउंट्स, और उन कस्टमर कॉन्ट्रैक्ट्स पे ज्यादा ध्यान दो जो अभी एक्सपायर होने वाले हैं। You should call them up first.
Wow. Sales strategy lesson ke liye bahut shukriya. Less snark, more calls. And yes, you are welcome. Hello? I'm calling from BAIT. We are... Yes, BAIT with a hyphen in the middle. Sorry, I don't know why we have a hyphen in our name. Anyway, I'm the new sales manager here, and I see that you're a valued customer. Next year? Okay, I'll call you then. Thank you. किरण ने भेजा है, बोलती है कि मैं शाहरुख खान के माफिक दिखता हूँ। साली पगली, गर्लफ्रेंड मिली भी तो क्या फिल्मी। हाँ, हाथ में गिटार, पेट में चाकू, हो तो डर का शाहरुख ही दिखेगा। नहीं, इंसल्ट कर रहा कि तारीफ कर रहा है मेरा? ये किरण आपकी गर्लफ्रेंड है तो तारा? नहीं, सब छोड़, ऑफिस में एकदम प्रोफेशनल रहने का। क्या मांगते तेरे को? यस, आपसे सेल्स स्ट्रेटजी के बारे में बात करना है। सेल्स वेल्स स्ट्रेटजी चैटर्जी ये मेरे को नहीं पता, सब सेल्स मैनेजर का काम है। चल, अपन को एक इम्पोर्टेंट मीटिंग अटेंड करने का है। मीटिंग? यू मीन मीटिंग? हाँ हाँ, वॉच वॉच वॉच। बैजल, दरवाजा उधर है। थैंक्स। लगता है कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स प्रिंट हो रहे हैं। Cal, मैंने तुम्हें वीकेंड में ग्लोबल मॉल में देखा, पर तुमने मुझे पहचाना ही नहीं। हाँ, मॉल में तो मैं था, लेकिन ग्लोबल मॉल में नहीं, पेरिमीटर मॉल में था। गलत बोल रहा है तू। नहीं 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 नहीं, 100% श्योर। मेरी आंखों के सामने तुम्हें मॉल से निकलते हुए देखा। अरे यार, दिमाग का दही मत बन। बोल रहा हूँ मैं नहीं था वहां पे। देख, BIT में ना मस्त मेडिकल इंश्योरेंस है, अपना आई चेकअप करा ले जाके। अपने कैफ ने भेजा है, बोलती है मैं सलमान खान जैसा दिखता हूँ। पता है क्रिकेटर मोहम्मद कैफ ना?
वे, बॉलीवुड का नाम सुना है? बॉलीवुड की क्वीन है वो, क्वीना कैफ। चल, अच्छा हुआ तो आ गया, मेरे जो कुछ बोलने का है। देख फैसल, मेरे को कंपनी में आके एक महीना हो गया, अभी तक कोई सेल्स नहीं, न सीईओ कुछ नहीं तेरे काम से, आज उसको अपडेट करने का है, क्या बोलूं मैं? आई कुछ सेल्स नहीं कर रहा है तू? एक मिनट, क्या मुझे मालूम है कि सेल्स बराबर पिकअप नहीं हुआ है, सेल्स करने के लिए टाइम लगता है, और तुमने तो मुझे अब तक कोई हेल्प नहीं दिया। अच्छा, अब उनका फॉल्ट है? सेल्स मैनेजर मैं हूं कि तू? मेरा काम भी माइज करूं क्या? हेल्प करता है तेरे को, अपने कस्टमर्स है वो इगोर अल्वारेज गैम्बिनो ऐसी कुछ है, उनके साथ हमारे बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट है, तेरे कंप्यूटर पर नहीं है सब, ये सब स्पेशल कस्टमर है, देता है तेरे को, ले कॉल कर। फाइनली सम गुड लीड्स। कैल साहब थैंक यू, अब देखना इस फैसल का। चल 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 चल। डैम इट, कैसे कस्टमर्स आए, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। सारा शक्ल से शाकाल दिखता है, पर इसकी गर्लफ्रेंड इसे टॉम क्रूज समझती है। Hello, come on in. I was just stepping out for lunch, but chimichangas can wait. I thought you were coming later on. Thank you. I have perfect itinerary planned for you, with a special 6-hour layover in Amsterdam. Great deal. Let me pull it up. Last name is Goyo, right? No, it's Khan, Faisal Khan. The what now? Sales manager at BIT. We provide IT services for your travel agency. Mr. Alvarez, I noticed you haven't renewed your contract this year. Not a problem, because that's why I'm here. Anywho, before we do that, are there any pressing issues that I can address? Oh, yes, too good. Let me see. You can start with canceling that stupid contract. But sir, we can help you set up a call center in India that will effectively reduce your cost by 90%. Hey, hombre, mira, I don't need any of that. You can leave now. Hi, Mr. Igor. We have 3 o'clock appointment. We made... Mommy! Mommy! Yes. We have a 3 o'clock meeting appointment. Yeah, good. You want membership? No. Maybe later. I'm the new sales manager at BIT. We designed your website last year. This year we can make it even better if... Stop! We have Moscow University, PhD, working for me. Doing all programming a website. That's a great strategy. We can complement that with maybe some kind of new services.
Igor, I need 2,000. Give you 200 2 days ago. Gas is expensive. I have to drive to Miami to whack Wildemar. You're supposed to do that last week. FBI pressure, always watching. Beto. I didn't need this law. Listen, Ross, Zavidel. Zade Babki, Shotima ni Pladish, Radarusa, Shomino ni Popolil. And get me a seat of all expenses! Listen, I don't have time for IT contract. And shit now, yes? Now, you want membership or not? Next time. I'm the new sales manager at EAIT. EAIT. Yes, we designed your restaurant website and what happened to that sales? Maybe a sales guy. Prince? Prasad. Prasad! Yeah, him! I'm not sure. I think he left the company. What can I do for you? Your website maintenance contract has expired, and your website is old. I think this is the perfect time to redesign your website. Stop! I don't need no new website. Okay, so you can leave. Thank you. Your competition is increasing. You need to stand out. The last thing I need to do is stand out. I have more important things to worry about. Benny. Show Mr. Fossil out. Hey, how dare you? Gambino, this is the third time I've killed for you. Still no pay? Think I'm idiota? Fossil, get out. Vinny, get the door. Sit down, Carlito. Don't tell me to goddamn sit down. I have family to feed. Whoa! No! Baffinculo! Maybe I go make some pizza. Galito's way. At least then I know I get paid. Want someone killed? Do it your goddamn self! Carlito! Wait! Rio de putana. By installing the latest HR management software, you will be able to significantly reduce the amount. You need to get out, or I'm going to blow your brains out. What's up, buddy? I need some information from you. About these customers right here. Our customers are gangsters. He held a gun to my head. Dude, they're customers, not godfathers. I'm telling you, our customers are gangsters. Our customers are gangsters. With loss-making businesses. Bye, so whatever you're smoking, you need to stop. I'll see you later, buddy. Get out, or I'm going to blow your brains out. FBI pressure. Always watching. Our customers are mafia. Hello? Hello? Cal, main Faisal bol raha. Main aapke customers se mila. वो सब अंडरवर्ल्ड के लोग हैं क्या इससे हमारी कंपनी को बहुत खतरा हो सकता है हमें जल्दी ही सीईओ को पता देना चाहिए कि सभी माफिया नहीं है सिर्फ 40% माफिया है बाकी सब तो रेगुलर बिजनेस है अच्छा तो फिर क्या तो क्या तुम्हें भी मालूम था है कि क्या को लेता है सवाल नहीं बोला क्या चलो पता चल गया ना तो बराबर से काम कर अरे तो धमकी दे रहे हो ये अमेरिका है तुम्हारा मुंबई का कोई गली नहीं है अबे धमकी नहीं समझा रहा हूँ सब लोग हीच क्यों बोलते हो मुझे वीजा चाहिए था पैसों की जरूरत थी
इसलिए ऐसे छोटे मोटे कंपनी में काम लिया। देखो मुझे इस माफिया एंडोल के चक्कर में नहीं पड़ना, मैं छोड़ के जा रहा हूं। आई एम क्विटिंग। चलो गुड लक मिस्टर फैजल साहब, कोई एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस लेटर चाहिए तो बोलो, भेज देगा। मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो? डैडी कैसे हैं? हम दोनों ठीक हैं बेटा, बस ये बताने के लिए फोन किया कि तुम्हारी कंपनी के मालिक ने दो आदमियों को हमारे घर भेजा है हमारी देखभाल के लिए। आते ही दोनों ने घर का काम करना शुरू कर दिया। बेटा तुम्हारा मालिक बहुत ही अच्छा आदमी है, खुदा का शुक्र है कि तुम्हें ऐसी कंपनी में नौकरी मिली है। अपने मालिक से जब बात करोगे तो उनसे बोलना कि हम उनको जरूर अपनी दुआओं में याद करेंगे। माँ वो आदमी, हेलो हेलो हेलो, हेलो माँ मैं फैसल बोल रहा हूँ। हेलो फैसल, मैं सीईओ। हाँ कुछ लोग हमें भाई फ्रॉम मुंबई बोलते हैं। अब लोग तो कुछ भी बोल देंगे, आप उसकी फिक्र ना करें, बस सेल्स करें। नहीं तो याद है फायर कर दूंगा, सच में फायर कर दूंगा। सर कस्टमर्स मुझसे बात भी नहीं करना चाहते। वो कस्टमर बात नहीं करते, लड़की प्यार नहीं करती, अमेरिका में गर्मी नहीं होती। ए फैसल ये रोना धोना किसी और को सुना? कमाल ने बोला कि तू कमाल का सेल्समैन है, मैं तुम्हें दो हफ्ते और देता हूँ, दिखा अपना कमाल। और हाँ अपने माँ बाप की फिक्र ना करना, हम उनका खूब ख्याल रखेंगे, तुम बस अपना काम। मिलेगा बस मेरा सिगरेट नहीं पीने का। एक सिगरेट जिंदगी से चार मिनट ले लेता है कभी कभी। वो टेंशन है क्या? टेंशन नहीं लेने का रे, टेंशन देने का। फोकस में रहना मांगता है, फोकस में रहेगा ना, एक तो नो टेंशन, ऊपर से निशाना भी सही। What's wrong with you? Are you drunk? 4 minutes. Cigarette. I tried to keep you away from here, but you had to come all the way and get a job here? See you. Bye. CEO को कॉल आया,
We'll see you नहीं आए। फिर भी छोड़ के जाना चाहते हो? पागल हो? मरने की उम्मीद है क्या? वो You're so clumsy. Sorry. मुझे ऐसे कहने का कोई हक नहीं है। It's okay. गलती तो मेरी है। Sorry again. नहीं नहीं, it's you care. And I understand that now. Thank you. तो सिचुएशन क्या है? BAIT was actually called Info Networks, started by Manish Khanna. Unfortunately, he had a huge gambling obsession, for which he borrowed a lot of money from Bhai. He lost big time. वो वापस पे नहीं कर पाया. तो Bhai ने मान ली. लेकिन उसके बदले में BAIT को अपना बना लिया. Exactly. प्रसाद प्रीवियस सेल्स मैनेजर था. किसी को मालूम नहीं था कि ये नया बॉस Bhai है. But somehow Prasad found out. He told me. I see. मैंने कहा कोई फर्क नहीं पड़ता, पर प्रसाद ने Bhai के लिए काम करने से इनकार कर दिया. Oh. वो छोड़ के जाना चाहता था और Bhai ने मान ली. But I thought Prasad was dead. He is. Bhai let him go. He got a job in California. But the night he was supposed to leave Atlanta, some burglar shot him near his home. मुझे लगता है कि Bhai ने ही उसको मारा. हीरो मत बनो, बस अपना काम करो. So I have to work at BIT. And sell IT to the mafia. Who sells IT to the mafia? What kind of bad world is this? They may be the mafia, but they also run a business. Why won't they need IT services? Maybe. Maybe, Tara. But I've met with these customers. They are willing to talk about IT. They have worries of their own. What are you staring at? Nothing. Where did you get this t-shirt from? This? Cal bought it for me from the Bullseye Marksman's Gun Club. I've only been there once. But Cal, he's a regular. You should see him. He's such a good shooter. Interesting. Chale. Don't worry. Everything will be okay. Faisal, come home for dinner tonight. I'd love to, but I cannot. Maybe this weekend? Okay. Hi, come in. Cheers. Cheers. जब तुमने मुझे BIT के बारे में बोला, Bhai के बारे में बोला, तो मैं बहुत गुस्सा हुआ. बोला अपने आप को, फैसल भोले से कहां आगे फंस गया यार. मुझे तुमसे कुछ कहना है, लेकिन गुस्सा मत हो. बात क्या है? क्या इंडिया में एक वांटेड क्रिमिनल है?
वो भाई का ही आदमी है। भाई का नंबर वन हिटमैन है। हिटमैन? You mean like a killer? Yes, yes, Tara. He's a professional killer. गैल ने ही प्रसाद का भी खून। ये हो नहीं सकता। I'm 100% sure, Tara. मैंने बहुत fact checking की है। बहुत हो गया फैजल। मैंने सोचा कि तुम एक अच्छे इंसान हो, इसलिए तुम्हें BAIT के बारे में सब बोला। इसका मतलब नहीं है कि तुम कैल पर झूठे इल्जाम लगाओ। मैंने तुम्हें ईमेल्स भेजे तारा, अपना ईमेल चेक करो। सॉरी तारा, मैं जानता हूं कि तुम कैल से बहुत प्यार करती हो। कोई इतना नीच और झूठा? गलती तुम्हारी नहीं है तारा, तुम तो भोली हो। कैल ने तुम्हारी भोलेपन का फायदा उठाया है। तुम्हें जरूर कोई ऐसा मिलेगा जो दिल का सच्चा है और जो तुम्हें अपने पूरी दिल से चाहता है। और आंखों के सामने होने पर भी नजर नहीं आते। थैंक यू फैजल। फिक्र मत करो तारा, सब ठीक हो जाएगा। अब भाई और कैल को अगर पता चला कि हमें कैल का असली रूप मालूम है तो हमारी जान को खतरा है। जितनी जल्द हो सके हमें यहां से निकल जाना चाहिए। पर कैसे? कोई तो रास्ता ढूंढना पड़ेगा। अच्छा, अब लॉजिकली सोचना पड़ेगा। वाह, क्या बॉडी है फैजल, लेकिन तू सेल्स नहीं किया तो समझो मर गया। सेल तो तुझे करना ही पड़ेगा, लेकिन कैसे? अब BAIT है माफिया और इसके कस्टमर्स भी हैं माफिया। IT सर्विसेज नहीं बेच सकता तो और क्या? क्या सर्विस होगा जो एक इंडियन माफिया कंपनी बेच सकता है पर टाटा, विप्रो और इंफोसिस नहीं बेच सकते? It's dinner and a movie night, remember? Oh yes, yes, completely forgot. Sorry guys, come on. Waiting for the fun start, right? Hi. Hi. And I got the DVD. Fantastic. चैन वैन सब उजड़ा, जालिम नजर हटा ले। Get a hot Indian girl to dance one of these songs, and oh my god, it's so romantic. अबे अब क्या? भाई के लिए पैसे बनाना है, पैसे के लिए सेल्स करना है, और सेल्स के लिए मेरे पास एक माइंड ब्लोइंग आइडिया है, एकदम छखास आइडिया है। अब बोल, क्या कमबक बेकार आइडिया है, खाली पीली फेम वैसे। अरे कैल भैया, जरा सोचिए, ये आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है। देखिए, मैं भाई से बात करता हूं, वो जरूर मान जाएंगे। तू मरेगा साला। तू ही बोल भाई को, क्लियर से बोल देना है कि आइडिया तेरा है,
भाई तेरे को उड़ा देगा। क्या भैया, अब भाई को जरा कॉल तो कीजिए ना। ठीक है, तू चल मैं आता हूँ। बोल भाई, फैजल भी है यहाँ पे, स्पीकर फोन पे बात कर रहे हैं। वो आपको कुछ आइडिया सुनाना चाहता है। क्या आइडिया? हाँ भाई सलाम। वो क्या है कि भाई BIT एक छोटा सा कंपनी है, ये इन बड़े बड़े कंपनी से कैसे मुकाबला कर सकता है? और हमारे कस्टमर्स भी हमें छोड़कर इन बड़े कंपनीज के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं। मेरी राय में हमें IT सर्विसेज बेचना छोड़ देना चाहिए। तो क्या सब्जी बेचेगा वहां पे? नहीं भाई, एक और आइडिया है। आइडिया ऐसा है, हमारे कस्टमर्स हैं माफिया और आप भी हैं हिंदुस्तान के सबसे बड़े डॉन। तो अगर आप अकल की बात कर रहा है तो आइडिया डिफरेंट है, अच्छा है, इंटरेस्ट हूं मैं। पर भाई ये तो बहुत रिस्की आइडिया है, ऐसा कभी किसी ने खेला ही नहीं भाई। नहीं सुना तो? और अगर क्या पैसे से सीख कि मैनेजर लेवल के लोग कैसे सोचते हैं। तो पैसल अब क्या कर रहा है भाई? अगर आप परमिशन देंगे तो पहले अपने कस्टमर्स गैबिनो, अल्वारेस और ईगर से मिलता हूँ और उनको ये नए सर्विसेज के बारे में बताता हूँ। उनको जरूर पसंद। ठीक है, जाके उनसे मिल और ये नए सर्विसेज के बारे में बात कर। मैं परमिशन देता हूँ और कैल तुम भी फैसल को पूरा सपोर्ट देना। ठीक है भाई। So, what's all this new activity? Hey, मैंने एक बिल्कुल न्यू आइडिया सोचा है जिसके बारे में मैंने भाई से भी बात की और वो मान गए। अच्छा? तो इसके लिए मैं एक नया प्रेजेंटेशन बना रहा हूँ, यू नो, टू सेल टू गैम्बिनो एंड अदर कस्टमर्स। अच्छा हुआ कि तुम भी आ गई, क्योंकि आई नीड योर हेल्प। नया आइडिया क्या है? तो आइडिया ये है, मेरे प्रेजेंटेशन के बाद क्या तुम एक आइटम नंबर कर सकती हो? आइटम नंबर? That's ridiculous. हमें यहाँ से दूर जाने के लिए पैसे चाहिए। पैसों के लिए सेल्स करना जरूरी है और सेल्स के लिए तुम्हारी जरूरत है। ठीक है, तुम्हारे लिए फैसला। हमारे लिए? If I tell them to get out, we don't need no freaking website. Just wait and listen. But website is good, no? We can put pictures, share with our friends. Who, the FBI? Jesus. No, we got enough shit to deal with. We don't need no sorry-ass Indians crawling all over our offices. This laptop. It's driving me crazy. I need an Apple. What's this? Apple. You wanted Apple? A Macintosh. It's red delicious. Yeah. Thank you. Apple computer, moron! Apple computer! Which you cannot get me! Just stand back and look stupid, okay? I've got some real work to get done here. What's a good Apple? Gentlemen, I apologize for keeping y'all waiting. You have 30 minutes. Thank you. Thank you. As I mentioned to you on the phone last week. What are you trying to sell, Mr. Facial? As I mentioned to you on the phone last week, we have some never seen before services that are perfectly suited to special customers like yourselves. What kind of services would those be? Yep. Currently, we are offering three new services.
supply chain optimization, risk management, and strategic execution. Strategy? Not strategy, strategic execution. Very different. Let's say you have a threat to your family. If you give us this project, we will execute this threat. Execute? Tell us about your other services. We also offer risk management services that leverage the core competencies. What the hell are you talking about? We can help you steal money electronically without getting caught. You see, that was not so hard, was it? What else? We also offer supply chain consulting services. We can optimize the supply of various items in cross-border transactions. You mean smuggling? One man's smuggler is another man's supply chain expert. But are you any solid the computers? Of course, we still offer IT services. In fact, we can redesign all your websites. Don't push it. You said no IT services. These other services. Very interesting. We'll have to think about that. This is very good, Mr. Gambino. In fact, gentlemen, now you'll see the real reason why you need to choose BAIT. It's showtime! Sí, zarfon ka cha.
ना गले अब अपने दिखा दूंगी ऐसे सपने सोचा होगा ना जो तुमने आएंगे वो दिन सलोने अल्वारेज मेरे हम नवा कैंपिनो मेरे रोमियो एक और मेरे हम सफर हाथ मेरा थाम लो बहकी सी नजर जस्ट भाई आपको एक जोक बोलूं अपना भाई फ्रॉम मुंबई मत बोलो पूछो क्यों क्योंकि मुंबई में ही भाई है ना भाई भाई मुंबई भाई तू कब से आइंस्टाइन बन गया बे आइंस्टाइन वो क्या भाई हाँ वही तू बोल फैसल मीटिंग कैसे गया भाई सलाम मीटिंग बहुत ही अच्छा गया गैम्बिनो इगोर और अल्वारेज ने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिया है बस अभी मुंबई से एक आदमी को लाना है मुंबई से क्यों अपना कैल है ना इंडिया का नंबर वन शूटर भाई कैल तो बेस्ट है उनको ऐसे छोटे मोटे काम के लिए लाना रिस्की है और वैसे भी कैल साहब तो यूएस में रहने वाले हैं उनपे कोई शक नहीं होनी चाहिए इसलिए आप इंडिया से एक शूटर को अरेंज कीजिए भाई एक और शूटर की क्या जरूरत है मैं कर लेगा ना कल फैसल सही बोल रहा है तुमको ये रिस्क नहीं लेना चाहिए चल मैं धमाल से बोल देता हूँ दो तीन शूटर को बराबर इंग्लिश का ट्रेनिंग देना पड़ेगा वो अमेरिकन वीजा के लिए जी मैं जो कहता हूँ गौर से सुनो तुम सब लोगों को भाई ने पर्सनली सिलेक्ट किया है अमेरिका में एक स्पेशल मिशन पे जाने को एकदम टॉप सीक्रेट तुम सब लोगों का पासपोर्ट भी रेडी किए लाए अब तुम लोगों का पर्सनल इंटरव्यू होगा विसा इंटरव्यू वो भी अमेरिका की एम्बेसी में समझे अरे धमाल से वो अफ्रीका में तो छोटा रांझा का अड्डा है नोचा हो जाएगा पैसा अफ्रीका नहीं रे अमेरिका उसा उसा अच्छा वही जहाँ पे ये चिकनी है ना वो अंजलि अंजलि नहीं एंजेलिना जोली एकदम झक्कास माल है बॉस भाइयों तो कोई कंफ्यूजन नहीं है ना चलो आगे बढ़े ये तुम लोगों का डिग्री है ये रहा तुम्हारा एमटेक और ये ले लो तुम्हारा बीटेक ये तुम्हारा पीएचडी देखा मैं एम तक पढ़ा तू सिर्फ बी तक पढ़ा धमाल सेठ को भी मालूम है
किस किस में कितना भेजा है। अबे तू एम तक कैसे पढ़ा रहे, मैं तेरे से बड़ा हूँ। और ये इसका बी बी आर बी डी एच। हम सबको एक लेटर है, विष्णु नारायण को तीन लेटर साथ में, ये कैसे? अरे वो बच्चे लोग पढ़ते हैं ना LKG UGK, वो ही होगा। आप कुछ भी दे दो लेकिन इससे बड़ा सर्टिफिकेट दो, एम के ऊपर जेड है क्या? अबे फर्क पड़ता है, ये MCL लो। क्या सेठ, अब कुछ उल्टा लिखा है। चलो बीता की दे दो, संभालेगा मैं। इसमें जो लिखा हुआ है वही तुम्हारा पढ़ाई है, और ये चाहिए वीसा इंटरव्यू के लिए। अब ये किताब ले लो, वीसा इंटरव्यू में वो ऑफिसर बहुत सवाल करेगा, इसके लिए जवाब इंग्लिश में देना पड़ेगा। तो अब तुम लोग अभी का भी किताब पढ़ना शुरू करो। अब मैं बताता हूं इंटरव्यू में जवाब कैसे देना है। तुम्हारा डिग्री क्या है? बीटेक कंप्यूटर साइंस। अमेरिका में क्या करने जा रहे हो? IT सर्विसेस, प्रोग्रामिंग जावा। एग्जैक्टली, काफी अकलमंद लगते हो। और तुम क्या पढ़ाई किया तुमने? मैं तो पांचवी क्लास फेल हूं। पर अबे तुम्हारी असली पढ़ाई नहीं, तो सर्टिफिकेट में लिखा है वो। अच्छा वो तो बीतक। अमेरिका में क्या करने जा रहे हो? वो तो भाई का स्पेशल मिशन है, टॉप सीक्रेट है। शट अप, क्या तमाशा समझा है क्या? कल से कंप्यूटर क्लास में भी जाना है, टाइम बहुत कम है। अब सुनो, जो मैं बोलता हूँ वही बोलने का। नौकरा कहाँ है भाई इसमें? अब छमिया भी नहीं है, चिकनी भी नहीं। अबे क्या ढक्कन गायब हो गया बॉस? हट तेरे, दिमाग चढ़ रहे लाइबुक से, धंधे के लिए कुछ भी नहीं है। साला किसी चर्सी नहीं छापा होगा, और लेके आ गया अपना गोलमाल से क्यों भी सब्जी। हिंदी में ही वहाँ धंधा करना पड़ेगा। अक्कल का बात कर रहा है तू। घोड़ा घोड़ा Hi, so what's up, man? Special delivery from Mumbai. Still in the original packaging. Thanks for picking them up, man. I owe you one. Yeah, you do, man. Who are these clowns anyway? Believe it or not, our brand new initiative. All right, man. I'll fill in later. Later on. Bhaiyo, welcome to BIT. Aap sabka swagat hai. Kuch piyenge aap? कॉफी ठंडा संडास का है? अबे राजू नवीन से बात कर, क्या धारावी का मोहल्ला समझा गया इसको? अरे कैल भाई सॉरी, आप यहाँ? हाँ महिच, मैंने बोला नहीं क्या, महिच संभालता यहाँ का बिजनेस पूरा। जाओ मैं तो बैठ, अभी तुम लोगों से कुछ बोलने का है। काम के बारे में जमाल ने कुछ बोला होगा, काम इंस्टॉलमेंट में होगा। नारायण है ना मेरे साथ, दोनों यही बैठे रहने का कंप्यूटर के सामने, नहीं माने पर बोलता हूँ क्या करना। टाइम पास में वो नंगे क्लब जाने का भाई। ये लास वेगास तक जाने का टाइम कितना लगेगा काल भाई? मेरी गोली तेरी खोपड़ी में चढ़ने के लिए कितना टाइम लगता मालूम? ये हॉलीडे समझा क्या? चुपचाप बैठे रहने का, ज्यादा शांत पंथी नहीं करेगा यहाँ पे। नारायण
बोलता क्यों नहीं? काम करने के लिए है काल भाई, काम करेगा मैं, पक पक नहीं करेगा। सुना है तेरे बारे में बहुत, चल मेरे साथ। Yeah? Internet servicing. What do you want? IT services. Programming Java. Yeah, whatever. Get it done fast. I got visitors coming. When I see that greasy hair and that stupid mustache and that brown face, I can tell. You're a little computer monkey from India. Years ago, you're all snake charm. What the hell do you think you're doing? Mr. Adamsky, police mafia. Zadamsky, you moron. My name. How the hell do you know my name? I'm bleeding. You shot me, you bastard. Hey, goli mara. हम बराबर किया? चिंता मत करो काल भाई, बोला था करेगा, कर दिया। अच्छा है, तो भी गेस्ट हाउस जा, बाद में फोन करके बताएगा कि अगला काम क्या करना है। क्या हुआ, उदास क्यों लग रहे हो? तुम्हें तो खुश होना चाहिए, तुम्हारा पहला माफिया आउटसोर्सिंग का प्रोजेक्ट कामयाब हुआ है। पता नहीं तारा, मैं एक आदमी की मौत का जिम्मेदार हूं। फैसल, अपने पर इतना नाराज मत हो, तुम्हें इस हालत से निकलने के लिए ये सब करना जरूरी है। Easy to say, Tara. बस उम्मीद करता हूं कि जितनी जल्द हो सके हमारी जिंदगी का यह हिस्सा खत्म हो जाए। और इसके लिए यही रास्ता था। परेशान मत हो, सब ठीक हो जाएगा। सलाम भाई। क्या सब खैरियत है? फैसल ने और कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाया क्या? अरे कहां भाई, सारा कॉन्ट्रैक्ट का काम मैं ही संभाल रहा है। फैसल तो कुछ और काम में बिजी है। क्या काम? डबल क्रॉस का काम भाई। क्या पकड़ा है? अरे सच बोल रहा हूँ भाई, मैंने आपको बोला था ना सीबीआई ने एक एजेंट भेजा है यहाँ पे, विजय चौहान। मैंने फैसल को उसके साथ देखा है, मुझे तो लगता है वो इन्फॉर्मर बन गया भाई। ओ साला, विजय तो 5 साल से मेरे पीछे पड़ा है, और अब ये कमबख्त फैसल, साले को पैसा दिया, पोजीशन दिया, फिर भी साला हराम ही निकला। 10 साल से काम कर रहा हूँ आपके लिए भाई, नमक का है आपका, बढ़ा दो क्या साले को? जल्दी मत कर, पहले अपना काम आने दे, बाद में उसको देख लेंगे। अगर याद रख, वापस मुझ पर या कंपनी पर कोई शक नहीं होना चाहिए। अरे जरूर भाई, टेक इट इजी। क्या? अरे वॉच भाई, टेंशन मत लो। अंग्रेजी बोलता साला। फैसल, यू आर इन डेंजर। मैं अच्छा नहीं किया। क्यों? क्या किया मैंने? वॉच आइटम नंबर, उन हरामी गुंडों के सामने? मैं छोटी बच्ची नहीं हूँ, जो भी किया अपनी मर्जी से किया। क्या जरूरत थी वहां मुजरा करने की? मोटे वाली हो क्या? मुझे मालूम है फैसल नहीं कराया सब तेरे से। How dare you? मैं तुम्हारी पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं हूँ। अरे रे, डारा डारा, सुनो ना,
Sorry, Baba. I said that because I love you so much. Don't touch me! You're a killer! A heartless, cold-blooded killer! मुझे मालूम है कि तुमने ही प्रसाद को भी मारा। क्या बक रही हो? You are a hitman for Bhai. झूठ! तुम्हारा खोपड़ी फिसल गया है। ये सब उस फैजल का इफेक्ट है। रामजादे को भी देख लूंगा। Bitch of a son. Hi. अब कुछ सेट हो गया है। अभी बिंदास काम कंटिन्यू करने का। और भी कॉन्टैक्ट्स के लाओ भाई। मिस्टर गैम्पिनो बहुत खुश है उनके सर्विस से। 50% एडवांस भी दिया लाए। अभी खाली फैजल का गेम बाकी है। अरे भाई ये माफिया आउटसोर्सिंग है। अपुन पीएचडी किया ला इसमें। टेंशन ही लेने का। अबे फैकू कॉलेज खत्म नहीं किया। पीएचडी की बात करता है। तलाश है तू ही मैनेजर है। मौका मिलते ही फैसल को उड़ा दे। ठीक है भाई। और भाई मुंबई में सब ठीक ठाक है? बॉलीवुड की हीरोइन आ गई लाइन पे। अबे फोन रख। ¿Este está bien? ¿Usted tiene el silenciador? Por supuesto. ¿Usted piensa que yo soy un idiota? Usted fue quien no consiguió las ventanas mantenidas. Apenas te sabe de algo. Pues muerta y tenemos mucho dinero. Si no cae, nos cuidará. ¿Qué shot? Dead, ¿no? 100%? Good. Very good. Okay, okay. Hi. Hazel को ऊपर वाले तक फ्री में भेज दिया लाए. शाबाश कल. तुमसे मेरी यही उम्मीद थी. चल, अब फोन रख. बिगम के साथ हूँ। समझ गया भाई, समझ गया। भाई तो लड़कियों का फोटो बेचता ही नहीं। ये कौन? तू मर गया? तुमने बहुत बड़ा जुर्म किया है कैल। इसकी सजा तुम्हें चुकानी ही पड़ेगी। तू क्या समझा? तुम मरेगा, मैं मर जाऊंगा। डर मत, भूत नहीं मैं, मरा गया था लेकिन मरा नहीं। पैसा तो está bien? Muy bien, gracias.
ख्याल कल्याण सलस्कर हिंदुस्तान की सबसे बड़ी माफिया ग्रुप बी कंपनी का नंबर वन शूटर, तीन सेंट्रल मिनिस्टर्स के खून का इल्जाम, मर्डर, किडनैप और ड्रग्स के चार्जेस, 8 स्टेट में जिसे पुलिस की तलाश है, जिसका पीछा करते हुए सीबीआई यहां तक पहुंचाई है। मान गए जनाब, वाह क्या बायोडाटा है आपकी। बहुत जान चुका है मेरे बारे में साला, ये भगवान भी महान है। तू मरा नहीं तो क्या हुआ, लगता है तेरी मौत मेरे ही हाथों लिखी है। जो सिनेमा तू देखा है अपन भी देखेला है, क्या एक दिन जरूर देखेगा, लेकिन एक सेल्समैन के हाथों से। वो सब तो ठीक है, लेकिन इस देश में ना ये हार्ड एविडेंस नाम का एक चीज होता है, जैसे कि कॉन्ट्रैक्ट्स, और इस सेल्स बंदे ने उन सारे कॉन्ट्रैक्ट्स के कॉपीज बनाए हैं जिन पर तुम्हारा सड़ा हुआ साइन लगा है, कॉन्ट्रैक्ट्स जिन पर उनका नाम भी है जो FBI की मोस्ट वांटेड लिस्ट पे है। सोच लो, BAIT भी तुम्हारे नाम पे रजिस्टर हुआ है, अगर पकड़े गए तो भाई तो मुंबई में आराम की नींद सोएंगे, पर मेरे दोस्त तुम अमेरिका के जेल में फंस जाओगे। यू विल बी समवन एल्सस देसी बिच हियर। शायद तुम्हारे सिनेमा में ये सीन सेंसर था ना। अरे बाप, क्यों तंग कर रहा है, क्या मांगता है तेरे को? तूने तो बोला था ना टेंशन देने का लेने का नहीं। वो इच देख, मैं बिना किसी झंझट के यहां से दूर चला जाना चाहता हूँ, और मुझे मेरे किए हुए सेल्स के लिए 20% कमीशन चाहिए, जो मेरा हक है। ले लेना, किसने मना किया है, बस चला जाए यहाँ से, मैं किसी भी हालत में जेल नहीं जाना चाहता। रिलैक्स्ड लाइफ है अपन को, मुसीबत में नहीं पड़ना मेरे को। लेकिन भाई को कभी नहीं पता चलना चाहिए कि मैं जिंदा हूं, अगर पता चला तो। आई नो यार, तू बार बार बिच का नाम नहीं लेने का। बस याद रखना, ज्यादा शाना मत बनना, नहीं तो। हाँ पता है, और कुछ? ओ हाँ, जरा पास आओ। बहुत दिन से करना चाहता था, टेंशन मत लेना। Looking for a ride, miss? फैजल, सब ठीक तो है? और तुमने मुझे कैल को वो फोटोज फैक्स करने के लिए क्यों बोला?